अस्सलामुअलैकुम। आज जेडीसी वुमेन विन पाकिस्तान की तरफ से औरतों को रोज़गार के लिए सिलाई मशीनें फराहम की जा रही हैं। यहाँ पे दर्जनों ख़ानदानों को इस वक्त सिलाई मशीन दी गई है, दर्जनों ख़वातीन को, ताकि वो अपने मर्दों के शाना बशाना खड़ी हो सकें और उनके साथ किफ़ालत में उनका साथ दे सकें। ना सिर्फ ये बल्कि वो अपने पैरों पर खड़ी होकर के खुद मुख्तार बने। आज जेडीसी ने दर्जनों ख़वातीन को अपने पाँव पे खड़ा करके ये साबित कर दिया कि ख़वातीन का बाइख्तियार होना और उनके ताउन को तस्लीम करना एक सेहतमंद माशरे की तश्कील के लिए बहुत ज़रूरी है। ये औरतें घर बैठे अपने ख़ानदान की किफ़ालत खुद कर सकती हैं। आपका एक सिलाई मशीन देना, एक पुश कार्ड देना, एक कैमरे देना, मतलब ख़ानदानों को अपने एक ख़ानदान को अपने पैरों पर खड़ा कर सकता है।